आपके बच्चे को क्या प्रॉब्लम थी? देखिए, मेरे बच्चे को है कि पीलिया हो रखा था। पीलिया हो गया था जी। उसको मतलब कि 27 पॉइंट मतलब चला गया था। 27 पॉइंट चला गया था जी। ठीक है। और उसके बाद जब वहाँ से हमको डिस्चार्ज किया गया था तो बोला गया था कि अब एक बार कान का टेस्ट और माथा का टेस्ट करा लीजिएगा। बहुत ही सही बोला गया था आपको, जिस डॉक्टर ने भी आपको बोला था, क्योंकि हर बच्चे की सुनाई की जांच होनी चाहिए। जी। आपके बच्चे को जैसा कि आपने बताया कि पीलिया हुआ था, इवन कि जब बच्चे को कोई प्रॉब्लम नहीं भी है, पीलिया नहीं भी हुआ है, फिर भी ये जांच सभी बच्चों को, सुनाई की जांच सभी बच्चों को कराना चाहिए। और अगर बच्चा हाई रिस्क पे है, जैसे कि पीलिया हुआ है, या बच्चा जन्म लेते रोया नहीं है, या कई बार बच्चे का बर्थ वेट कम होता है, या बच्चा प्री मैच्योर हो डिलीवरी होता है, जैसे कि 9 महीने की जगह 7 महीने में ही हो गया, तो ऐसे कंडीशन में तो सुनाई की जांच बहुत ज़्यादा अनिवार्य हो जाती है। ऐसे सभी बच्चों की सुनाई की जांच होनी चाहिए। तो अभी जैसा कि वहाँ से आपको हाजीपुर से रेफर किया गया था, पटना से रेफर किया गया था, तो पटना से आपको रेफर किया गया था कि आप बेरा जांच कराएं। तो आपने बेरा जांच कराया, और बेरा जांच में अच्छी बात है कि बच्चे की जो हियरिंग है वो नॉर्मल है। बेरा जांच को हम लोग ABR भी बोलते हैं, और आम भाषा में इसे बेरा टेस्ट बोलते हैं। यह एक सुनाई की जांच है, और सुनाई की जांच में आपके बच्चे के दोनों कान की जो हियरिंग है वो बिल्कुल नॉर्मल है। अभी आपका बच्चा 2 महीने का है। मैं आपसे एक इम्पॉर्टेंट चीज़ रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आपको अपने बच्चे को मोबाइल फ़ोन नहीं दिखाना है, बिल्कुल नहीं दिखाना है। मोबाइल फ़ोन से बच्चों को दूर रखना है, छोटे बच्चों को स्पेशली, क्योंकि आजकल मैं देख रहा हूँ ज़्यादातर पेरेंट्स अपने बच्चे को मोबाइल फ़ोन दिखाना बहुत ही कम एज से, 6 महीना, 8 महीना, साल भर से मोबाइल फ़ोन दिखाना स्टार्ट कर देते हैं, जिसके कारण बच्चे में वाक और भाषा यानी स्पीच एंड लैंग्वेज में डिले देखने को मिलती है। और कई बार बच्चों को और भी कुछ कोमॉर्बिड कंडीशंस जैसे ऑटिज्म के जैसे सिम्टम्स आने स्टार्ट हो जाते हैं। तो मैं आपसे यही आग्रह करना चाहूँगा कि आप अपने बच्चे को तो मोबाइल नहीं दिखाएं, कम से कम 3 से 4 साल तक उसे मोबाइल से दूर ही रखें, बिल्कुल भी नहीं दिखाना है। और आपके अगल बगल में भी अगर बाकी बच्चे हैं, छोटे बच्चे जिनके पेरेंट्स उनको मोबाइल दिखा रहे हैं, तो आप उनको बताएं कि मोबाइल दिखाना बहुत ख़राब चीज़ है बच्चों के लिए। इससे बच्चों के मस्तिष्क पे, बच्चों के दिमाग पे बहुत बुरा असर पड़ता है, तो उसे बताएं। और अगर पेरेंट्स नहीं समझते हैं तो आप यहाँ पे उन पेरेंट्स को मेरे पास भेजें, हम उनको समझाएंगे। उसके लिए कोई कंसल्टेशन चार्ज नहीं लेंगे इस चीज़ को समझाने के लिए कि क्यों ये बहुत एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हम बच्चों को मोबाइल फ़ोन ना दिखाएं। तो आप भी अपने अगल बगल में बच्चे को अवेयर कीजिए, या आपके जो बाकी जो बच्चे हैं उसको भी मोबाइल फ़ोन नहीं दिखाइए, ठीक है। और इसको जैसे कि बातचीत करते रहना है बच्चे के साथ, थोड़ा बच्चे को लेके घूमना है, बच्चे को जो है अलग अलग जानवर या अलग अलग गाड़ी, घोड़े गाड़ी, ये सब जो होते हैं, जैसे कि बाइक हो गया, कार हो गया, ये सब दिखाना है। उसके हॉर्न का आवाज़ कैसा होता है ये सब बताना है। फिर जैसे कि जानवर हो गए, बिल्ली, कुत्ता हो गया, ये सब कैसे बोलते हैं ये भी बच्चे को बताना है। तो मतलब बच्चे से बातें खूब करनी है। अगर आप बच्चे से बहुत बातें करेंगे तो इससे क्या है, एक तो बच्चा जल्द बोलना स्टार्ट कर देगा, और बच्चे का जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट है वो बहुत ही अच्छे से डेवलप होगा। तो आपको कोई डाउट है? नहीं, तो ये चीज़ कीजिए। धन्यवाद।